नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि फनी साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करें, जो कि नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट कैसे मिलेंगे। यूट्यूब कॉमेडी, फेसबुक, इंस्टाग्राम रील्स में इन्होंने धमाल मचा रखा है। जैसे कि आपको हम सुनाते हैं यहाँ इस तरीके की म्यूजिक आप कहां से डाउनलोड करेंगे। यहाँ करते हैं हम प्ले करने के बाद यहाँ हम ऑडियो में जाएंगे। ऑडियो में जाने के बाद इस तरीके से आप सुनेंगे इस तरीके के म्यूजिक, फनी साउंड आपको किस तरीके से मिलेंगे, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं। काफी धमाल मचा रखा है इन फनी साउंडों ने। तो आप भी कैसे इनको डाउनलोड करेंगे, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आप भी अपने यूट्यूब कॉमेडी, फेसबुक, इंस्टाग्राम में यूज कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से नो कॉपीराइट है, आप इस तरीके से यूज कर पाए। तो यहाँ से हम गूगल को करते हैं ओपन करने के बाद यहाँ सर्च वाले ऑप्शन में सर्च करेंगे माई स्टैंड पर इस पर करेंगे क्लिक। यहाँ ये पहला वाला ऑप्शन है, इस पर करेंगे क्लिक। खुलने के बाद ये हमारे सामने इस तरीके से ऑप्शन ये काफी आ जाएंगे। तो यहाँ हम एक एक करके सबको सुन लेंगे। यहाँ आप सर्च वाले ऑप्शन पर आप अपने अनुसार कोई भी सर्च करके यहाँ सर्च कर सकते हैं। यूट्यूब कॉमेडी, फेसबुक, इंस्टाग्राम रील्स में काफी धमाल मचा रखा है। तो अब आती है मेन बात पर कि हम इनको डाउनलोड कैसे करेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ नीचे 3 ऑप्शन दिख रहे हैं। यहाँ पर आपको पहला लाइक का, दूसरा कॉपी का, तीसरा शेयर का। तो तीसरे यहाँ शेयर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर करेंगे क्लिक। इसके बाद आपको यहाँ फाइल्स डाउनलोड में यहाँ पर क्लिक कर देना, ये आपकी डाउनलोड कर आ जाएगी। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।